ये रहा बोया M1 माइक। अभी इसकी आपको ऑडियो क्वालिटी सुनाने वाला हूँ। पहले आपको डायरेक्ट आईफोन से वीडियो बताता हूँ कैसी आवाज़ आ रही है आपको, फिर इसके बाद ऑडियो का फ़र्क जानते हैं। दोस्तों अभी ये आपको डायरेक्ट आईफोन से आवाज़ आ रही है। आप कमेंट करके बताना आईफोन की या बोया M1 की माइक की किसकी ज़्यादा क्वालिटी आती है। तो अभी मैं आपको बोया M1 माइक की और चेक कराता हूँ। हेलो दोस्तों, अब ये आवाज़ आपको बोया M1 माइक से डायरेक्ट आ रही है। तो आप बताना ये इसकी आवाज़ कैसी है। और मैं आपको थोड़ा इधर का और दिखाता हूँ। अभी धूप भी आ रही है, बारिश भी आ रही है, तो आप और क्लियर बताना आईफोन की बेस्ट क्वालिटी है या बोया M1 की। तो सभी को धन्यवाद।